carrying out a 2G teardrop for a high-speed landing. एयर टू एयर ये मान कर सकता है। इसकी जो मारक क्षमता है 1 मिनट में 700 गोली होती है। रॉकेट लॉन्चर की बात करें तो 100 से अधिक रॉकेट लॉन्चर को मिसाइल को भी ले जा सकता है। अब इसका बहुत देखिए एयरफोर्स का जोधपुर का ये एयरफोर्स ग्राउंड एक ऐतिहासिक पल, ऐतिहासिक क्षण हम आपको दिखा रहे हैं। ये शानदार तस्वीरें आप देखिए कि राजा उमेर सिंह का एक सपना था और पायलट के सामने एयरफोर्स का ये बेस है और ये सपना था कि उनके पास में ऐसे फाइटर हेलीकॉप्टर जो है सेना में शामिल हो। और ये लगता है कि आज ये सपना ये सपना नहीं है अभिलाषा, ये हकीकत है। और इस हकीकत को आप देखिए, आप इस हकीकत को देखिए कि आत्मनिर्भर भारत के तहत हम लगातार अपनी सेना में, हमारी सेना जो है मजबूत होते जा रही है और एक भव्य स्वागत भारत कैनन से किया जा रहा है। एक रेनबो यहाँ पर बना करके यहाँ पर एक स्वागत किया गया है और स्वागत है अल्फियत का इस भारतीय वायु सेना ताकत में लगातार बढ़ोतरी हो रही है। तो इस तस्वीर के लिए आपको हम दिखा रहे हैं एयरफोर्स के बीच और सीधा इसके कल कुछ से लेकर के बॉडी पार्ट की बात करें पूरी तरह से आत्मनिर्भर भारत में आपके पायलट फायरिंग करने की कोशिश करता है अभिलाषा, कोई असर जो है नहीं पड़ेगा। और इसकी फायरिंग का असर है कि कॉम्पैक्ट फायरिंग अगर फायरिंग कर रहा है तो पायलट जो है फायरिंग कर सकता है। और मेरे आपको देख रहे हैं दिखाया जा रहा है अब इसे औपचारिक तौर पे लिया गया है। फिलहाल इसे जो है LSC पर ही तैनात किया जाएगा। और जब अपने लक्ष्य के बंदरगाह पहली बार पहुंचे तो उस समय उनका स्वागत यूं ही पानी की बौछार से किया जाता। जब कोई नया जहाज हमारे देश की गणना में शामिल किया जाता है या कोई जहाज अपनी आखिरी उड़ान भरने जा रहा हो, तब उसे इस प्रकार की सलामी देकर सराहा जाता है।